फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा अस्थाकाइंड सिरप के बारे में। यानी एक हमारा वीडियो अस्थाकाइंड डीएक्स सिरप के बारे में है, वो अलग है, वो ड्राई कफ में यूज़ होता है। और ये अस्थाकाइंड सिरप ये प्रोडक्टिव कफ, यानी कि किसी भी तरीके की अगर आपको गीली खांसी है जिसमें बलगम आ रहा है, उस कंडीशन में आपको यूज़ करना है। ये शुगर फ्री, यानी डायबिटीज़ के पेशेंट भी सिरप का यूज़ कर सकते हैं। ये ब्रांको डायलेटर और म्यूकोलाइटिक इस पर लिखा हुआ है, यानी आपकी जो सांस की नली है उसको डायलेट करता है, उसको फैलाता है, और जो म्यूकस है उसको तोड़ करके बाहर करता है। तो किसी भी तरीके का जो कंजेशन है आपको सीने में, फेफड़े में, उसको ये कम करता है। ये 64 रुपये का आपको मिलेगा। मैनकाइंड का लाइफ स्टाइल का प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा, बहुत ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। तो मैं बात करता हूँ कि इसका जो कंपोजिशन है उसमें कौन कौन सी दवाएं हैं। तो आप इसमें देखें, ट्रेबुटलीन, ब्रोमेक्सिन और इसमें है गुएफेंसिन, यानी 3 दवाएं हैं जो जिनका आपको अलग अलग यूज़ है, अलग अलग काम है। तो मैं सबसे पहले बताता हूँ कि ट्रेबुटलीन जो है ब्रांको डायलेटर है, यानी वो जो सांस की नली है उसको डायलेट करता है। और गुएफेंसिन जो है वो एक्सपेक्टोरेंट है, यानी जो म्यूकस है या जो बलगम है उसको बाहर निकालता है। इसी तरीके से म्यूकोलाइटिक जो है वो ब्रोमेक्सिन एक तरीके से म्यूकोलाइटिक, यानी बलगम को तोड़कर हमारे फेफड़े से बाहर निकालता है, जिससे खांसी कम होती है और बलगम की कंडीशन जो है वो कम हो जाती है और पेशेंट को बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। ये रही जानकारी दोस्तों आपको अस्थाकाइंड सिरप के बारे में। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक्स अ लॉट, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।